चलिए आज हम सीखेंगे फ्रिज के सिस्टम में गैस चार्ज करने की विधि। यानी देखिए हमारे पास ये पूरा फ्रिज का सिस्टम है। पिछली वीडियो में हमने सीखा था फ्लैक्सिंग करना, यानी फ्रिज की पाइप में से कचरे को हम कैसे निकाल सकते हैं। प्रेशर चलाना भी सीखा, यानी सिस्टम में से लीकेज कैसे चेक करेंगे। वैक्यूम करना भी सीखा, यानी सिस्टम की पाइपों के अंदर से नमी को कैसे बाहर निकालेंगे। अब ये हमारी चौथी प्रक्रिया होगी जिसका नाम है गैस चार्ज करना। यानी गैस चार्ज करने के बाद एक और प्रक्रिया बचती है जिसका नाम है पिंच करना। उस पिंच करने वाली प्रक्रिया को भी हम इसी में कंप्लीट कर देंगे। यानी चौथी और पांचवी, यानी गैस चार्ज करना और पिंच करना, दोनों को हम इसी में समझ लेंगे, इसी में कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए ये हमारे फ्रिज का सिस्टम है और फ्रिज के ये मैकेनिकल भाग है। मैकेनिकल भाग का मतलब फ्रिज के जिन जिन भागों में गैस का संचार होता है उसे मैकेनिकल सिस्टम कहते हैं। इसके अंतर्गत आने वाले टोटल 5 भाग होते हैं, जिसमें पहला है कंप्रेसर, दूसरा है कंडेंसर, तीसरा है फिल्टर, चौथा है कैपिलरी ट्यूब और पांचवा है इवापोरेटर। ये 5 मैकेनिकल भाग हैं जिसमें गैस का संचार होता है, जिसमें गैस घूमती है। ये एक पाइपें होती है जिसमें गैस का संचार होता है, तो क्रिया होती है जिसके कारण इसमें कार्य करता है, जिसके कारण ये ठंडा करता है। होता क्या, ये शॉर्ट में आपको बता दें कि एक कंप्रेसर गैस को एक पाइप से खींचता है, दूसरी से फेंकता है। गैस निकल के कंडेंसर में जाती है, कंडेंसर गैस को घुमा घुमा के ठंडा कर देता है, वेपर से द्रव में यानी भाप को पानी बना देता है। फिल्टर में जाती है, फिल्टर उसे छान कर शुद्ध कर देता है। कैपिलरी ट्यूब में जाती है, पतली सी पाइप है ना घुमा घुमा के, ये कैपिलरी ट्यूब में जाती है। ये प्रेशर को कंट्रोल करती है, हाई प्रेशर को लो प्रेशर में परिवर्तित करती है। उसके बाद जाता है इवापोरेटर में, और इवापोरेटर का कार्य होता है किसी वस्तु या स्थान की गर्मी को खींचकर वहां पर अपना कूलिंग का प्रभाव यानी ठंडक का प्रभाव छोड़ देना होता है, जिससे वहां की वस्तु या स्थान ठंडी हो जाती है और उपकरण हमारा कार्य करता है और फिर से वो गैस आ जाती है सक्शन लाइन में। और इस प्रकार से ये क्रिया होती है। लेकिन यहां पर हम सीखेंगे कि अगर इसके अंदर की गैस खत्म हो गई है, गैस निकल गई है, गैस उड़ गई है, तो दोबारा से हम इसमें गैस कैसे भरेंगे। चलिए इसमें शुरू करते हैं। सबसे पहले बताएं आपको, ये देखिए हमारा कंप्रेसर मोटर है। जब हम इसमें देखिए, इसमें हमारी जो तीसरी प्रक्रिया थी ना, वैक्यूम करना, यानी इसके अंदर की नमी को बाहर निकालना। जब हम नमी को पूरी तरह से बाहर निकाल लेते हैं ना, ये जो हमारा गेज है, ये गेज है, देखिए जानते हैं कौन सा गेज है। इस गेज का नाम होता है कंपाउंड गेज। इस गेज का नाम होता है कंपाउंड गेज। ये घड़ी के आकार का बना हुआ है ना, इसमें पाइप जोड़ने के लिए 2 पॉइंट बने होते हैं। यहां पर देखिए एक साइड में, इधर दूसरा साइड में। एक साइड में इसमें ये हैंडल बना होता है जिसको हम ऐसे गोल में घुमा करके ना ऐसे इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, ढीला कम तेज कर सकते हैं। ये इसमें पॉइंट होता है। ये देखिए सुई जो है -30 पे रुकी रहेगी। इसका ये मतलब हुआ कि सिस्टम की पाइप के अंदर नमी यानी गैस यानी बाहर की वातावरण वाली हवा बिल्कुल भी नहीं है, हवा पूरी तरह से निकल चुकी है। अब उसी के बाद हमें इसमें गैस चार्ज करना है। देखिए पूरे सिस्टम का वैक्यूम जब हम कंप्लीट कर लेते हैं ना, उसके बाद गैस चार्ज करने के लिए वर्कशॉप कंप्रेसर जब हमारा इससे पहले लगा होता है, उसके सक्शन लाइन में ये पाइप जुड़ी होती है। इस पाइप को सक्शन लाइन से खोल करके इस रेफ्रिजरेंट सिलेंडर में जोड़ देंगे। ये हमारा है रेफ्रिजरेंट सिलेंडर। रेफ्रिजरेंट का मतलब जानते हैं ना, फ्रिज में एसी में जो गैस प्रयोग किया जाता है, जो ठंडा करने वाली गैस होती है, उस गैस को रेफ्रिजरेंट के नाम से जानते हैं। यानी ठंडा करने वाली गैस रेफ्रिजरेंट होती है, और जिस सिलेंडर में वही गैस रखी जाती है उसे रेफ्रिजरेंट सिलेंडर कहते हैं। जिस सिलेंडर में ये गैस रखी जाती है उसे रेफ्रिजरेंट सिलेंडर कहते हैं। देखिए रेफ्रिजरेंट सिलेंडर अलग अलग आते हैं। जैसे देखिए कैन का भी आता है। कैन का मतलब छोटा सिलेंडर आता है, छोटा सा कैन की तरह आता है, जो लगभग 350-400 रुपए तक का आता है। उसमें फिक्स होता है 450-450 ग्राम उसमें गैस होती है। इस प्रकार से होता है। लेकिन ये सिलेंडर जो है ना, ये सिलेंडर हम अपने मर्जी से भी ले सकते हैं। 2 लीटर, 3 लीटर, 4 लीटर का लोहे का सिलेंडर होगा और उसमें जाएंगे हम, उसमें भरवा करके गैस लाएंगे और उससे चार्ज करेंगे। तो हमें कैन भरा भराया भी मिल सकता है और हम अपने सिलेंडर लेके जाके भरवा के भी ला सकते हैं ना। जैसे देखिए तेल खरीदना है तो सीसी का तेल अगर हम लेना चाहें तो हम ले सकते हैं। लेकिन अगर हम चाहे खाली लेकर के जाए और उसमें नपवा के लेके आए, जोखवा के लेके आए, वजन करके लेके आए, तो भी ले सकते हैं। सेम उसी प्रकार से यहां पर भी हम ले सकते हैं। इसका कैन भी आता है और इसको हमारे सिलेंडर अलग से भी आते हैं। तो हम अलग वाले सिलेंडर के यहां पे यूज कर रहे हैं। यहां पे अगर कैन वाला भी सिलेंडर है तो भी कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों का तरीका सेम है, दोनों का तरीका एक ही जैसा है। अब समझिए, सिस्टम की पाइपों के अंदर की नमी को हमने बाहर निकाल लिया, यानी अंदर की हवा को हमने बाहर निकाल लिया। उसके बाद देखिए जब हम इस पाइप को यहां से ऐसे ये खुली थी और बाद में हम इस पाइप को यहां पर जोड़े, तो जोड़ने पे क्या हुआ, इसमें जब हम इसको जोड़े है ना, तो यहां इस पाइप में जो है वो वातावरण की हवा चली गई। देखिए यहां से यहां तक की जो दूरी है ना, और यहां से यहां की दूरी, ये दूरी दोनों बराबर होती है।
चित्र होने के कारण इस यहां से सिलेंडर से इस गेज तक की बीच की दूरी कम है और यहां पे ज्यादा दिख रही है, लेकिन ये दोनों बराबर होती है, जगह के अनुसार बनाया गया ना, इसलिए ऐसा दोनों की दूरी 1 मीटर होती है। जो हमारी चार्जिंग पाइप होती है रबड़ की, उसकी दूरी 1 मीटर होती है। इस प्रकार से देखिए यहां पर जब हम बाद में ये पाइप को यहां पर ये खुली होती है और बाद में जब इसको टाइट करते हैं ना, इस पाइप में अंदर वातावरण की हवा चली गई होती है और उस हवा को हमें निकालना होता है। निकालने के लिए हम क्या करते हैं, निकालने के लिए देखिए करते ये है, सबसे पहले ये जो हमारा सिलेंडर वाल्व है ना, इस वाल्व को वाल्व की एक टूल्स आता है, ऐसे कुछ प्रकार से होता है, जिसको ऐसे लगाएंगे लग जाएगा। वाल्व की के द्वारा इसको हम ऐसे ढीला करेंगे, वाल्व की के द्वारा इसको हम 1 या 2 सेकंड के लिए इसे खोलेंगे और फिर बंद कर देंगे। ये गेज का हैंडल भी देखिए अभी ऑफ है, इसको हम ढीला करके जब बंद कर देंगे ना, इसके अंदर जो फ्रियान गैस है वो निकल के आगे जाएगी। एक कंडीशन और आपको बताते हैं, ये जो सिलेंडर है इसको देखिए हमेशा उल्टा करके ही लगाते हैं। उल्टा क्यों करते हैं अब इस बात को समझिए। ये जो सिलेंडर को उल्टा करने का कारण ये होता है ना कि उल्टा करने से जो हमारी फ्रियान गैस होती है वो इसमें नीचे आ जाती है, जो बढ़िया गैस होती है वो नीचे आ जाती है और वातावरण की हवा नमी वगैरह अगर इसमें होते हैं तो वो ऊपर चली जाती है, जिसके कारण जो खराब गैस है वो ऊपर रहती है और बढ़िया गैस जब हम यहां से खोलते हैं ना, पहले सही गैस निकलती है, पहले बढ़िया गैस निकलती है। तो इसको हम क्या करेंगे, 1 या 2 सेकंड के लिए खोलेंगे, हमारी गैस निकलेगी और पाइप में जाएगी और कुछ दूर तक जाएगी, क्योंकि पूरा नहीं जा पाएगी क्योंकि इस पाइप के अंदर पहले से हवा भी मौजूद है। तो हमें करना क्या होगा कि यहां से नट को ढीला करेंगे और थोड़ी सी हवा को उड़ाएंगे। जब हम हवा को उड़ाएंगे ना, हवा के साथ हमारी थोड़ी सी फ्रियान गैस भी उड़ेगी, थोड़ी सी फ्रियान गैस भी खराब होगी, लेकिन क्या होगा कि उतने में इसके अंदर की बाहर की अगर नमी जो है ना वो निकल जाएगी, जिसके कारण फ्रिज में चोक होने की संभावना बिल्कुल भी खत्म हो जाएगी, यानी बिल्कुल नहीं रह जाएगी। पूरे सिस्टम की नमी को हम बाहर कर लिए, पाइप की नमी को भी बाहर कर लिए। अब हमें इसमें गैस चार्ज करना है। समझिए, गैस चार्ज करने के लिए अब करेंगे क्या, बस कुछ नहीं, बेसिक है, कंप्रेसर मोटर को ऑन करेंगे। ये जो हमारा फ्रिज है ना, पूरी फ्रिज को चालू करेंगे, यानी फ्रिज का प्लग बोर्ड में लगाएंगे, स्विच को ऑन कर देंगे, कंप्रेसर मोटर चालू हो जाएगा, कंप्रेसर मोटर चलने लगेगा। करेंगे क्या, ये जो गेज का हैंडल है ना, गेज का हैंडल जो है इसको पहले ढीला करेंगे, इसको पहले ऑन करेंगे, इसको पहले चालू करेंगे। जब इस गेज के हैंडल को हम ऑन कर देंगे, चालू कर देंगे ना, यहां से भी जो भी पाइप में अभी तक गैस थी वो पूरी गैस निकल के सिस्टम में चली जाएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिलेंडर वाल्व लेकर के ना, इसको सिलेंडर वाल्व को हम क्या करेंगे, सिलेंडर वाल्व से, वाल्व की से इसको हम ऐसे ढीला करेंगे, फिर से इसको 1 या 2 सेकंड के लिए ढीला करेंगे और फिर बंद कर देंगे, हल्का सा ढीला करके फिर बंद कर देंगे, जिससे क्या होगा, गैस निकल कर जाएगी और सिस्टम में जाएगी। और उसके बाद 1 या 2, 3, 4, 5 मिनट तक फिर रुक जाएंगे और थोड़ी देर बाद फिर से इसको हम एक बार ढीला करेंगे और बंद कर देंगे और फिर से थोड़ी देर जाने देंगे। देखिए, एक ही बार में गैस को जाने नहीं देते, कारण बताते हैं आपको। अगर आप एक बार में ढीला कर देते हैं ज्यादा और गैस चली जाती है तो होगा क्या, इस गेज से होते हुए जब गैस जाएगी ना, कंप्रेसर के अंदर जो पिस्टन और सिलेंडर जो चल रहा है ना, वो ऊपर से नीचे तक चल तो रहा है, अगर उसके ऊपर जाके गैस दबाव बना देगी ना तो वो ऊपर नीचे नहीं हो पाएगा, यानी कंप्रेसर के अंदर पंपिंग नहीं हो पाएगी, यानी पंपिंग नहीं होगी तो गैस का संचार नहीं होगा, और गैस का संचार नहीं होगा यानी कंप्रेसर बंद हो जाएगा, कंप्रेसर जाम हो जाएगा। यानी कंप्रेसर अगर गैस के दबाव के कारण रुक जाए ना, उसे कहते हैं सट बैक हो जाएगा, यानी कंप्रेसर सट बैक हो जाएगा, जिसके कारण आगे कंप्रेसर में गैस का संचार नहीं हो पाएगा। इसलिए इसमें हम गैस थोड़ा थोड़ा करके खोलते हैं, 1 या 2 सेकंड के लिए खोलेंगे, बंद कर देंगे, थोड़ी देर इंतजार करेंगे, थोड़ी देर बाद फिर 1 या 2 सेकंड के लिए खोलेंगे, फिर बंद कर देंगे। ये क्रिया 2 से 3 बार केवल करेंगे और 3 बार में देखेंगे ना कि एवापोरेटर पे हल्की हल्की आइस आना शुरू हो जाएगी। आइस मतलब एवापोरेटर ठंडा होना शुरू हो जाएगा और जो कंडेंसर की पाइप है उसको हम पीछे से टच करके देख सकते हैं, कंडेंसर की पाइपें गर्म होने लगेंगी। जब कंडेंसर की पाइप गर्म होने लगे और एवापोरेटर ठंडा होने लगे, समझिए कि फ्रिज में गैस चार्ज हो चुकी है। ये जो गेज की सुई है ना, ये सुई भी आगे बढ़ती है। ये सुई अगर समझिए 10 ग्राम बराबर 1 पाउंड होता है, 10 ग्राम बराबर 1 पाउंड होता है, यानी अगर ये सुई 0 से लेकर 10 तक चली गई ना, प्लस 10 तक चली गई ना, इसका मतलब है कि फ्रिज के अंदर 100 ग्राम गैस चार्ज हो चुकी है। फ्रिज में देखिए कितना लीटर गैस चार्ज करते, कितना ग्राम गैस चार्ज करते। फ्रिज का मात्रक होता है लीटर, यानी जैसे देखिए फ्रिज 120 लीटर की आती है, 180 लीटर की आती है, 160 लीटर की आती है, 190 लीटर की आती है, 220 लीटर की आती है। तो फ्रिज जितने लीटर की होती है उतना ग्राम उसमें गैस चार्ज करते हैं। जैसे 220 लीटर की फ्रिज है, उसमें 220 ग्राम गैस भरेंगे। 180 लीटर की फ्रिज है, 180 ग्राम गैस भरेंगे। अब सोचिए कि 180 ग्राम अगर गैस भरना है तो सुई कहां तक जाएगी, ये जाएगी 18 तक, क्योंकि 18 तक जाएगी ना तो 18 पाउंड बराबर 180 ग्राम होगा, क्योंकि 10 ग्राम बराबर 1 पाउंड हो रहा है। ये कंपाउंड गेज के अनुसार है,
देखिए मैथ की भाषा में 453 ग्राम बराबर 1 पाउंड होता है ना, लेकिन ये मैथ नहीं, यहां पर ये कंपाउंड गेज है, तो कंपाउंड गेज के अनुसार जो होता है वो 10 ग्राम बराबर 1 पाउंड होता है, 10 ग्राम बराबर 1 पाउंड होता है ये कंपाउंड गेज के अनुसार। तो जब इसकी सुई 18 पे पहुंच गई, समझिए 180 ग्राम गैस चार्ज हो चुकी है। तो जब इसमें गैस चार्ज हो जाए उसके बाद देखिए हमें क्या करना है ये सबसे पहले ये हमारे पास जो सर्विस वाल्व है ना, सर्विस वाल्व का ये जो हैंडल है ना, इस हैंडल को ऑफ कर देंगे। ऑफ करने का मतलब क्या हुआ, इसको हम बंद कर देंगे। बंद करने के बाद बस ये पाइप का अपना इधर का पूरा सिस्टम निकाल लेंगे, पूरा सिस्टम निकाल के अलग कर देंगे, गेज वगैरह सब कुछ हटा देंगे, हम कहीं और रख देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए गैस तो अंदर चार्ज हो चुकी ना, गेज का हैंडल बंद है जिसके कारण गैस बाहर भी नहीं निकलेगी ना। अब हमारी जो अगली प्रक्रिया है जिसका नाम है पिंच करना, तो पिंच कर देते हैं। पिंच करने का मतलब समझा देते हैं आपको। देखिए थोड़ी सी हम गेज की पाइप को चित्र है ना बड़ा सा बना देते हैं, ऐसा नहीं कि आप काट के दोबारा लगाएंगे, गैस चार्ज करने के बाद नहीं आपको लगाना है, ये चित्र होने के कारण यहां पर हम बड़ा बना देते हैं। तो इसमें देखिए इसको हमें गैस चार्ज करने के बाद पिंच करने का मतलब ये हुआ है, ये जो चार्जिंग पाइप है इसको एक जगह से जब आप पिचिंग प्लायर से दबाएंगे ना, इसका रूप कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। इस प्रकार से कैसा होगा, देखिए ये पाइप पूरी तरह से यहां पर दब चुकी है और इसका रूप ऐसे बन चुका है, यानी एक जगह से पिंच हो चुकी। उसके बाद दूसरी बार इसको दबाएंगे और फिर से पिचिंग प्लायर के द्वारा इसका रूप देखिए कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। 2 जगह से हमने दबाया, तो इसको 2 या 3 जगह से हम दबाते हैं। मतलब कि 2-3 जगह से क्यों दबाते हैं बताएं। अगर पहली जगह से आपने दबाया और लीकेज होने की संभावना है, लीक हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, दूसरी जगह से दबा देंगे। अब तो लीकेज नहीं होगा, अब दूसरी जगह से भी लीकेज होने की संभावना है ना, पाइप को लास्ट में हम काट देते हैं और काटने के बाद ये जो बची हुई पाइप होती है इसको वेल्डिंग करके जोड़ देते हैं और बढ़िया तरीके से जोड़ देते हैं, कंप्लीट हो जाता है। अब क्वेश्चन ये भी आएगा ना, अच्छा अब की बार तो जोड़ दिया, अगली बार गैस चार्ज करेंगे तो क्या होगा, तो होगा कुछ नहीं, पाइप को यहां से काट लेंगे अगली बार और इसमें नई पाइप बड़ी सी जोड़ लेंगे और फिर से हम वही क्रिया अपनाने लगेंगे, फिर से वही क्रिया अपनाते हैं। अच्छा पाइप को काटते क्यों, पिंच करके, हम पिंच करके ऐसे पिंच किया, लास्ट में वेल्डिंग किया, ये काटते क्यों जानते हैं, ये जो हमारा पास सर्विस वाल्व लगा हुआ था ना, इस सर्विस वाल्व को निकालने के लिए हम पिंच करते हैं। लेकिन सर्विस वाल्व के बदले में इस समय ऐसे वाल्व आ रहे हैं जो ऐसे कि उसके अंदर पिन होती है, जब दबती है ना तभी वो खुलती है, तो वो वाली पिन सबसे अच्छी है। उस पिन को अगर आप लगाते हैं ना तो इसमें हमें पिंच करने की फिर जरूरत नहीं पड़ेगी, नॉर्मल तरीके से हम चार्जिंग पाइप को खोल के निकाल लेंगे और वो ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो ऐसा भी इस समय आ रहा है, लेकिन अगर सर्विस वाल्व लगा के कर रहे हैं तो हमें पिंच करना जरूरी है, पिंच करना ही पड़ता है क्योंकि हमें सर्विस वाल्व निकालना है। अगर सर्विस वाल्व नहीं निकालना चाहते हैं, छोड़ देना चाहते हैं, तो अभी पिंच नहीं करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से हमारे फ्रिज में गैस चार्ज करने के बाद कंप्लीट हो जाती है। तो अगर अभी भी किसी प्रकार का सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके बताइएगा। चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए।